तो वेलकम करते हैं अपने चैनल, इसका नाम है रिएक्शन रिप्ले। और दोस्तों आप लोग कैसे ठीक ठाक होंगे, मजे में होंगे। आज जो हम लोग वीडियो लेके आए हैं, सबसे पहले आप लोगों को सलाम नमस्ते और सत श्री अकाल कहते हैं। और कैसे हैं आप लोग, ठीक ठाक होंगे, मजे में होंगे। आज हम जो वीडियो लेके आए हैं वो एरोप्लेन सॉन्ग है मिस्टर फेसू का, एंजेला जुबैर, विबोर, प्रेशर, राजा नकपाली। तो देखते हैं कौन सा सॉन्ग है और किस तरह का बनाया है उन्होंने सॉन्ग। इनके मिस्टर फेसबुक के बहुत सारे सॉन्ग आ चुके हैं और बहुत सारे सॉन्ग पेंडिंग में भी हो शायद। तो ये जो अभी नया सॉन्ग आया था हम उसके बारे में बात कर रहे हैं, जो आप लोग जानते होंगे पहले से ही। तो आप लोग हमारे साथ देखना मिस कर रहे होंगे, तो हम लोग अपनी वीडियो में लेके आए हैं, तो हम आप लोग दोनों मिलके देखेंगे। और जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन क्लिक करें, तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप सब तक पहुंच जाए। हम यही चाहते हैं। और भाई लाओ लाइक कर दिया करो। लाइक करने में कुछ नहीं जाता, आप लोगों का लाइक करने में, लाइक कर दोगे तो थोड़ी सी हमारा दिल बड़ा हो जाएगा, थोड़ा हमें बस उम्मीद मिल जाती है, एक लाइक आ जाता है। एक लाइक तो कर दो प्लीज, लाइक कर दिया करो और कमेंट्स करना मत भूला करो, शेयर भी करा करो और सब्सक्राइब तो करना मत भूला करो बिल्कुल भी। तो चलते हैं वीडियो की तरफ, तो ना किसी टाइम वेस्ट किए तो द वीडियो। सॉन्ग है बीच टाइप बताया है, लोकेशन बड़ी जबरदस्त है, गाना कंपनी का है। इनका लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। मिस्टर फेसबुक ने तो बड़ा शो है, जे तू गड्डियां च फिरदी है हवा विच उड़दा मेरा प्लेन, जे तू गड्डियां च फिरदी है हवा विच उड़दा मेरा प्लेन, जे तू गड्डियां च फिरदी है हवा विच उड़दा मेरा प्लेन, जे तू गड्डियां च फिरदी है हवा विच उड़दा मेरा प्लेन। अरे सॉन्ग गड्डियां में फिरती है, शॉर्ट डाल के नया चाह भी पुगाया सी मेरे नाल सुना सी कि तेनू तेरा नखरा अज मुंडा जट्टा दा है जग नाल वख जे तू किता होंदा वे चल पड़ा जी स्वेट बन चले नहीं उद तेरा ब्रेन ये जे अज तू गड्डियां च फिरदी है हवा विच मेरा एरोप्लेन, जे तू गड्डियां च फिरदी है हवा विच उड़दा मेरा प्लेन, जे तू गड्डियां च फिरदी है हवा विच उड़दा मेरा प्लेन, जे तू गड्डियां च फिरदी है हवा विच उड़दा मेरा किता सी ना वादा तेनू छड़ के न जावांगा, मैं लेके तेनू नाल सारी दुनिया घुमावांगा, समझ ना आया तेनू साडा सच्चा प्यार नहीं मजा आता बड़ा शूटिंग करते हैं लगता क्योंकि तू गड्डियां च फिरदी है वे मैं कह मेरा एरोप्लेन, जे तू गड्डियां च फिरदी है हवा विच उड़दा मेरा प्लेन, जे तू गड्डियां च फिरदी है हवा विच उड़दा मेरा प्लेन, जे तू गड्डियां च फिरदी है हवा विच उड़दा मेरा प्लेन। नाइस सॉन्ग यार, बहुत जबरदस्त सॉन्ग था और हमें तो बहुत इंजॉय करा। तो गड्डियां तो फिरती है, मेरा उड़ रहा है प्लेन, तो प्लेन तोड़ी या मिस्टर फेसू का और लव स्टोरी भी हो गई। और बहुत जबरदस्त सॉन्ग था यार, हमने एंजॉय किया। अगर आप लोगों ने एंजॉय नहीं किया तो इसके नाइंसाफी होगी। और जो मिस्टर फेसू के फैन है वो जरूर देखें इस वीडियो को और एंजॉय करें इस वीडियो को। हम लोगों को बहुत अच्छा लगा ये सॉन्ग। और सॉन्ग में क्या दिखाया गया, वो एक जो है वो होते हैं, जैसे कि लोकेशन बहुत अच्छी थी और वो गिटार बजा रहे होते हैं, उसमें जो लोग पैसे डाल रहे होते हैं वो दिखाया गया है।
मुझे कुछ समझ में नहीं आया। जैसे सॉन्ग में ये मिस्टर फेजू का जो गेटअप था, इसमें जो शॉल डाल के आना और कैप पहन के आना, एक यूनिक सा हो गया है। ये कोई स्टाइल बन जाएगा मुझे लग रहा है आजकल। अब ये स्टाइल बन जाएगा, और स्टाइल बनना तो सब पता है। जब उनके फेवरेट क्रिएटर जो स्टाइल करते हैं तो लोग उसको अपनाना शुरू कर देते हैं। मतलब ये स्टाइल जरूर बनेगा, एक शॉल के साथ एक कैप, और कैप के साथ एक गर्लफ्रेंड होनी चाहिए बहुत खूबसूरत सी, मिसेस जन्नत जुबैर जैसी। जन्नत जुबैर का हम जिक्र करना भूल गए। और बहुत अमेजिंग सॉन्ग था, मजा आ गया सॉन्ग सुन के। और लोकेशन कौन सी कंट्री में बना है हमें नहीं पता, ये कौन सी कंट्री में गाना बना है, लेकिन जो है बहुत कंट्री अच्छी है। और जो साफ सुथरा माहौल, और साफ सुथरा माहौल क्या है गाने में, तो साफ सुथरा माहौल ही वगैरह, तो अच्छा लगा हमें वीडियो भी यार। और मिस्टर फेसबुक का अलग अलग ममालिक में जाके घूमने में पड़ रहा है। पहले टिकटॉक, अब टिकटॉक बनाना छोड़ दिया मुझे लग रहा है मिस्टर फेसबुक ने। मिस्टर फेसबुक कोई टिकटॉक अकाउंट है नहीं, मैंने सर्च किया था लेकिन कुछ है नहीं सर्च। तो अगर हो तो मुझे बताएं प्लीज, कमेंट सेक्शन में बताएं। और आप लोगों को वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब करेगा यार, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इस सॉन्ग की मत कीजिएगा। तो मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में, किसी और सॉन्ग के साथ या किसी और टिकटॉक वीडियो के साथ। तो ओके, बाय बाय।